सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम ड्यूक 390 में एग्जॉस्ट लगाने वाले हैं, क्योंकि इसका जो स्टॉक एग्जॉस्ट है उसका साउंड थोड़ा दबा हुआ है, इसीलिए आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट लगाएंगे। तो स्टॉक एग्जॉस्ट को हमने खोल लिए हैं, देख सकते हैं। और स्टॉक एग्जॉस्ट खोलने के बाद कुछ ऐसा दिखता है बाइक। तो चलिए देखते हैं कौन सा वाला एग्जॉस्ट हम लगाएंगे। ये रहा वो एग्जॉस्ट, SC प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट है। इसे स्लिप ऑन एग्जॉस्ट कहा जाता है। हालांकि ये फुल सिस्टम एग्जॉस्ट नहीं है, ये स्लिप ऑन है। मतलब पुराना वाला एग्जॉस्ट खोला और इसको लगा दिया, ऐसा बिल्कुल इजी होता है लगाना इसको। SC प्रोजेक्ट MotoGP एग्जॉस्ट टेक्नोलॉजी, और इसका बिल्ड एंड फिनिश बहुत ही अच्छा है। तो ये आपको 10,000 के नीचे नीचे मिल जाएगा, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी का एग्जॉस्ट है। तो चलिए देखते हैं, सेट करते हैं बाइक को। तो मैं और राजा भैया मिलकर सेट कर रहे हैं। ये बाइक है राजा भैया की। इस पे 2 नट दिया जाता है। एक नट यहाँ पर लगता है जो रेंच से टाइट हो जाएगा, और उधर वाला नट एलन की से टाइट हो जाएगा। तो ये नट को हमने फुल टाइट कर दिया है, हो गया ये नट टाइट। और इसके बाद वो वाला नट टाइट करेंगे। तो नया वाला SC प्रोजेक्ट एग्जॉस्ट लगाने के बाद कुछ लुक ऐसा आ रहा है, देख सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त लुक आ रहा है। तो चलिए वीडियो को एंड तक देखना, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना। तो अब बारी है इसको टेस्ट करने की। तो पहले हम स्टॉक एग्जॉस्ट के साउंड सुनेंगे, तब आपको डिफरेंस नज़र आएगा। उसके बाद ये वाला एग्जॉस्ट की साउंड सुनेंगे। तो चलिए स्टॉक एग्जॉस्ट के साउंड सुनते हैं। इसी बाइक से मैंने टॉप स्पीड वाला वीडियो बनाया था। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा तो मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं वीडियो। और तो कैसा लगा आपको ये वीडियो, तो ज़रूर कमेंट पर बताइए। और चैनल पर नए हो तो ज़रूर से सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर कीजिए, नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक कीजिए। मेहनत मेरी, रहमत उसकी, एंड प्यार आप सभी का। मिलते हैं एक अगले वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर एंड खुदा हाफिज़। बूम।